विश्व स्वास्थ्य संगठन ने खांसी जुकाम के 4 कफ सिरप्स को लेकर अलर्ट जारी किया है, जो भारत की मेडेन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड द्वारा बनाए गए हैं। WHO का कहना है कि यह सिरप गंभीर किडनी रोगों और गाम्बिया में हुई 66 बच्चों की मौत का जिम्मेदार हो सकता है। The contaminated products have so far only been detected in the Gambia. They may have been distributed to other countries. WHO recommends all countries detect and remove these products from circulation to prevent further harm to patients. रिपोर्ट्स के अनुसार सिरप्स में डाइथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल की अस्वीकार्य मात्रा की पुष्टि हुई है, जो इंसानों के लिए बेहद खतरनाक है। आपको बता दें कि इन कंपाउंड की वजह से भारत में भी बच्चे समेत 33 लोगों की जान जा चुकी है। WHO ने कहा कि 4 उत्पादों में से प्रत्येक के नमूने का प्रयोगशाला विश्लेषण पुष्टिकरण किया गया है। साथ ही बताया कि जिन सिरप को लेकर अलर्ट जारी किया गया उसे हरियाणा की मेडेन फार्मास्यूटिकल कंपनी बना रही थी, जिनमें प्रोमेथाजिन ओरल सॉल्यूशन, कोफेक्स मालिन बेबी कप सिरप, मैकॉफ बेबी कप सिरप और मैग्रीप एंड कोल्ड सिरप शामिल है। और कंपनी ने अभी तक WHO को इन सिरप के लिए सुरक्षा और क्वालिटी की गारंटी नहीं दी है, जिसके बाद WHO ने मेडिकल उत्पाद अलर्ट जारी करते हुए सभी मेडिकल स्टोर से इस उत्पाद को बाजार से हटाने की अपील की है। शिशु एवं बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर विवेक शर्मा के मुताबिक जिन कंपाउंड का जिक्र हुआ है वह कार्बन कंपाउंड है। इसमें ना खुशबू होती है और ना ही कलर, बस यह स्वाद में मीठा होता है और इसे बच्चों के सिरप में इसलिए मिलाया जाता है ताकि बच्चे आसानी से सिरप पी सकें। लेकिन दवाओं में इस कंपाउंड का उपयोग अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और यूरोप में प्रतिबंधित है। बता दें कि भारत में भी 2 बार इन केमिकल कंपाउंड की वजह से त्रासदी आ चुकी है, जिसमें सन 1986 में मुंबई के एक अस्पताल में 21 लोग और जम्मू कश्मीर स्थित उधम नगर के 12 बच्चों की जान गई थी। तो बड़ा सवाल यह उठता है कि तब भारत में इस पर प्रतिबंध क्यों नहीं लगाया गया, क्योंकि डाइथिलीन ग्लाइकोल एक सॉल्वेंट है जिसका उपयोग दवाओं खास तौर पर सिरप में किया जाता है, मगर इसकी मात्रा प्रति 1 किलो में 0.14 मिलीग्राम से ज्यादा नहीं होती। और दूसरा, बच्चों के सिरप में सॉल्वेंट के तौर पर मुख्यतः प्रोपिलेन ग्लाइकोल का उपयोग किया जाता है, मगर इसके मुकाबले डाइथिलीन ग्लाइकोल सस्ता पड़ता है। इसी वजह से फार्मा कंपनियां इसका उपयोग करती हैं। फिलहाल WHO के अलर्ट के बाद स्वास्थ्य विभाग की टीम सोनीपत में मेडेन फार्मास्यूटिकल कंपनी पहुंचकर जांच पड़ताल शुरू कर दी है।